एक बड़ा क्रूज शिप पर एक सुंदर मॉडल फोटोशूट कर रही थी। उसकी चमक और मुस्कान देखकर सब दीवाने हो गए थे। चार तरफ कैमरा फ्लैश हो रहे थे और लोग तालियां बजा रहे थे। अचानक उसका बैलेंस बिगड़ गया और वो क्रूज शिप से सीधा समुद्र में गिर गई। सब लोग शॉक हो गए। तुरंत एक लाइफ बोट नीचे छोड़ा गया। तेज लहरों से लड़ते हुए मॉडल मुश्किल से उस पर चढ़ गई। आखिरकार वो एक छोटे से द्वीप पर पहुंच गई और जिंदा बच गई। मौत के मुंह से निकलकर भी वो पहले जैसे ही चमकती रही, एक ट्रू सर्वाइवर और असली हीरोइन बनकर। अगला पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए।